दोस्तों स्नैपचैट पे कोई भी वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, कोई स्नैप रिकॉर्ड कर रहे हैं, उसमें वॉइस नहीं आ रही है, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बहुत ज़्यादा आसान है, 2 मिनट के अंदर आप यह प्रॉब्लम रिजॉल्व कर सकेंगी। अगर आप जानना चाहते हैं स्नैपचैट पर अगर आप वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, स्नैप रिकॉर्ड कर रहे हैं और उसमें वॉइस नहीं आ रही है, साउंड नहीं आ रहा है, तो कैसे यह प्रॉब्लम सॉल्व करना है। अगर आप जानना चाहते हैं वीडियो को बिना उसके पर आखिर तक ज़रूर देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों मैं आपको साथ देता हूँ। स्नैपचैट ऐप ओपन करना है, फिर यहाँ पर ऊपर एक प्रोफाइल आइकन है, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आगे का प्रोसेस बताऊँ उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना। आपका लाइक करने से हमें मोटिवेट मिलता है और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप जहाँ पर भी उसके शेयर करना, ताकि उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। ऊपर एक सेटिंग ऑप्शन है, ये सेटिंग ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। सेटिंग में आ जाओगे, फिर नीचे ऑप्शन है नोटिफिकेशन, सिलेक्ट कर लीजिए। अगर यहाँ पर नोटिफिकेशन बंद होगा तो यहाँ से एनेबल नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करना है, अलाउ नोटिफिकेशन, और यहाँ से ये सारे नोटिफिकेशन सेटिंग ऑन होना चाहिए। ठीक है, ये करने के बाद यहाँ पर बैक करना है। बैक करने के बाद यहाँ से पूरा बैक कर दीजिए। ठीक है, क्लोज करना है स्नैपचैट और फिर आपको स्नैपचैट ऐप के ऊपर होल्ड करना है। इस तरीके से आप होल्ड करेंगे, ऊपर एक ऐप इन्फो सेटिंग आ जाएगा, फिर ये ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। ऐप इन्फो सेटिंग के अंदर आप आ जाओगे और यहाँ पर आने के बाद ठीक है, यहाँ पर नीचे देखिए ऑप्शन है परमिशन, परमिशन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर चेक कर लीजिए सारे परमिशन अलाउ होना चाहिए। माइक्रोफोन सिलेक्ट करना है और इसे अलाउ पर सेट कर दीजिए। जैसे आप यहाँ से अलाउ करेंगे ये सारे परमिशन यहाँ पर अलाउ होना चाहिए। ठीक है, ये करने के बाद फिर यहाँ से बैक करना है, फिर आना है स्टोरेज यूजर्स के अंदर, सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से क्लियर कैशे करना है। ठीक है, क्लियर कैशे के ऊपर क्लिक कीजिए। ऑल डेटा क्लियर नहीं करना है। ठीक है, ताकि स्नैपचैट के अंदर जो भी बग होगा ये सही हो जाएगा। इस तरह करने के बाद फिर यहाँ से बैक करना है। ठीक है, बैक करने के बाद यहाँ पर देखिए मैनेज नोटिफिकेशन, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से चेक कर लीजिए ये सारे नोटिफिकेशन सेटिंग ऑन होना चाहिए। इतना करने के बाद फिर आपको यहाँ से बैक करना है और देखिए ऑप्शन है 4 स्टॉप, 4 स्टॉप के ऊपर एक बार क्लिक कीजिए और 4 स्टॉप यहाँ से करना है। इतना करने के बाद ये सेटिंग पूरा क्लोज कर दीजिए। अब आप स्नैपचैट पर जब भी कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करेंगे या फिर स्नैप रिकॉर्ड करेंगे, आपको आवाज़ सुनाई देगा, आवाज़ आएगा। इस तरीके से आप यह प्रॉब्लम सॉल्व कर सकेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।